सो राधे राधे गाइस, कैसे हो सब? आई होप सब अच्छे होंगे। आप मेरे ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। सो गाइस, मैं आप सबसे यही बात कहना चाहती थी कि आप पहले तो अपनी राधे के दर्शन कर लो जो मेरे पीछे है। सो गाइस, अभी मैं छत पे आई थी वीडियो बनाने, तो मतलब कि मंदिर पे कुछ लड़के हैं, कुछ मुझे दूर से इतना तो दिख नहीं रहा है। मतलब ये है कि लड़कों की आवाज़ आ रही है और लड़कियों की आए तो मैं रिप्लाई भी दे दूँ। आप तो इस चीज़ को समझ सकते हो ना, और इस चीज़ को आप समझो कि आप अगर मुझको आवाज़ दोगे मंदिर से तो कोई क्या ही सोचेगा। आप इस चीज़ का भी तो ध्यान रखो। मुझे पता है कि आप मुझे सपोर्ट कर रहे हो, आप मेरे फॉलोवर हो, आप मेरे से मतलब फैन जो भी है वो हो। सो ऐसा तो मत करो कि आप आवाज़ दे रहे हो मंदिर से राधे की लाडो। मैंने सुन लिया, मैंने बोला राधे राधे भाई, सबसे बोल दिया एक बार। और ये क्या होता है रिपीट रिपीट रिपीट? कोई पागल थोड़ी है कि हम पागल हैं, हम वीडियो बनाते हैं। मतलब कि इसका मतलब ये थोड़ी है कि तुम मंदिर से आवाज़ें दोगे। हमको पता है कि आप हमारे फैन हो, पर आप मैसेज पे लिख सकते हो, आप एक बार बोल सकते हो। हर चीज़ को रिपीट रिपीट करोगे लोगों को फ़र्क नहीं पड़ेगा। क्या मुझे तो ऐसे फैंस अच्छे लगते नहीं है। देखो, चाहे मुझसे कोई प्यार करे या मुझसे कोई नफरत करे, मुझे ऐसे लोग बिल्कुल ही पसंद नहीं है जो किसी लड़की की रेस्पेक्ट को ना समझे, किसी लड़की की कंडीशन को ना समझे, उसकी मजबूरी को ना समझे। सबसे पहली बात तो ये है। और जो मेरी मजबूरी नहीं समझ सकता वो राधे का क्या ही भक्त होगा। सबसे बड़ी बात तो ये होती है, क्योंकि मेरी राधे भी तो इस चीज़ को वो नहीं करेगी ना कि मतलब कि मैं वीडियो बनाती हूँ और आप मेरे को ये आवाज़ें दे रहे हो, परेशान कर रहे हो। अच्छी बात थोड़ी है। सो इस चीज़ को आप भी सोच सकते हो। ये मैं रूडली इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि आपकी समझ में आ जाए, क्योंकि मैंने अपनी स्टोरी पे भी डाला था और हाइलाइट्स पर भी डाला था, बट आपके एक बारी में समझ नहीं आती। मैं क्या करूँ, मुझे मजबूरन आपको सुनाना पड़ता है, कहना पड़ता है, इसीलिए। सो गाइज, मैं आपसे रूडली इसलिए बात कर रही हूँ क्योंकि मुझे गुस्सा आ गया, इसके लिए मैं आपसे सॉरी बोल रही हूँ। बट प्लीज़ समझो, किसी की मजबूरी समझो। मैं भी तो आपकी बहन जैसी हूँ। आप अपनी बहन को आवाज़ कोई और देता तो आपको अच्छा लगता? आप मेरे को एक बार बोल रहे, मैं एक बारी में सुन रही हूँ, पर ऐसा नहीं ना। और कुछ लोग तो ऐसे भी होते हैं, देखो मैं तुमको बताती हूँ कि मतलब कि हम आपके फ़ैन हैं बहुत बड़े, और हम आपकी हर वीडियो देखते हैं, और आप राधे की लाडो हो, और तब उनके मोबाइल में आपकी आईडी निकलेगी तो एक्चुअली उन्होंने आपको फॉलो ही नहीं कर रखा है। सबसे बड़ी बात तो यहाँ पे आ जाती है कि मतलब चलो हमारे फैंस हैं, हमने मान लिया, पर यार तुमने हमें फॉलो भी नहीं कर रखा, और भैया हमारे साथ फोटो करा लो, ये करा लो, वो करा लो। अरे किसी के ये तो पूछो कि दीदी आप कैसी हो, क्या है क्या नहीं है, क्या कंडीशन है, कि दीदी हम बना सकते या नहीं बना सकते, जा सकते नहीं। अरे अचानक तुम तो वीडियो बनानी है, बनानी। अरे यार, ये क्या होता है? ये कैसे भक्त है? ये कैसे वो है? ऐसे तो नहीं होते भक्त राधे के जो तुम ये दिखा रहे हो ये सब। सो ऐसा मत करो प्लीज़, समझो, किसी की मजबूरी समझो। मैं भी एक लड़की हूँ, मैं भी गांव में रहती हूँ, बरसाना धाम में। वहाँ के लोग ये थोड़ी हैं कि अंतर्यामी है, वो कुछ नहीं सोचते। वहाँ के भी लोग एक जैसे ही रहते हैं, सोचों का फ़र्क होता है। बट यहाँ पे मैं हर बार कहती हूँ कि हर इंसान अच्छा नहीं होता, चाहे वो ब्रज में हो या वो कहीं पे हो। इस चीज़ को आप समझो प्लीज़। मुझे आवाज़ ना दिया करें मंदिर से। ये ब्लॉग सिर्फ उन लोगों के लिए है जो मुझे आवाज़ देते हैं मंदिर से, सिर्फ और सिर्फ। सबसे बड़ी बात, और ये भी बात आ रही है कि आप मिल रही हो लोगों से। अरे यार, मैं मिल रही हूँ, देखो वो हस्बैंड वाइफ थे, मैं उनसे मिली, वो 2 लड़कियाँ थी, मैं उनसे मिली। मैं जो लड़के हैं मैं उनसे नहीं मिल सकती। सॉरी भाई, आप मेरे को सपोर्ट कर रहे हो, इतना ही काफ़ी है। और एक आध आए तो चलो बोल भी दो, एक साथ 10-15 लड़के आपके घर पे आ जाए तो अच्छा नहीं लगता ना। इस चीज़ को आप समझ सकते हो। सो ये व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें प्लीज़। मेरे 1000 सब्सक्राइबर करवा दो, फिर सबसे मैं लूँगी पक्का। सो राधे राधे।